सब्सक्राइब कीजिए डेली एंटरटेनमेंट को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। इसे कहते हैं उंगली दो तो पोछा पकड़ना। यह है बैक्टीरिया। यह हमारी साधारण आंखों से नहीं दिख पाता है। चलो देखते हैं इन्हें माइक्रोस्कोपिक लेवल से। यह है मिनी 4WD रेसिंग टॉय कार। ये वर्ल्ड की सबसे फास्टेस्ट टॉय कार है और ये कार्स इतनी फास्ट होती है कि इनका विनर डिसाइड करने के लिए स्लो मोशन कैमरा यूज़ करना होता है, क्योंकि नॉर्मल आंखों से ये दिख नहीं पाती है। Hairbrush. Kitten and hairbrush. दोस्तों ये है हॉर्न शार्क और हॉर्न शार्क का अंडा कुछ ऐसा दिखता है। And I saw this little red dot inside of this, and I said, Now this, my friends, is a shark egg. Seems still fairly full. Well, looky here. तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो ये वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए। बाय।